एक बार की बात है, काशीनगर नाम का एक गांव था। वहाँ एक परिवार रहता था। उस परिवार में पति मुरारी, पत्नी सरोज व 2 बच्चे लता और राजू थे। पति मुरारी बहुत मेहनती था, पर वहीं पत्नी सरोज बहुत खर्चीली थी। एक बार उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जिससे उनकी पूरी ज़िंदगी ही बदल गई। आइए इस कहानी से हम देखते हैं। सुनो, मुझे कुछ पैसे चाहिए। क्यों, किस लिए? मुझे अपने लिए और बच्चों के लिए कपड़े खरीदने हैं। पिछले महीने तो तुमने कपड़े खरीदे थे। पास पड़ोस की शीला को देखा है? उसके पास कितने महंगे कपड़े और गहने हैं। दूसरों को मत देखो, खुद के बारे में सोचो, भविष्य के बारे में सोचो। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे तो 8,000 रुपए चाहिए, मतलब चाहिए। इस बार दे रहा हूँ, अगली बार मेरे पास मत आना। ठीक है ठीक है। बच्चों, लता, राजू, देखो मैं तुम्हारे लिए खिलौने और कपड़े लाई हूँ। अरे वाह मम्मी, आप हमारे लिए खिलौने और कपड़े लाई हो। अरे अरे राजू भैया आपको क्या हो गया है? अरे राजू, ये क्या हो गया है? सुनो, जल्दी आओ। देखो राजू को क्या हो गया है। रुकिए, मैं देखता हूँ। तुम अस्पताल ले जाओ। ठीक है। डॉक्टर साहब देखिए, मेरे राजू को क्या हो गया है। रुकिए, मैं देखता हूँ। आपके बच्चे को एक गंभीर बीमारी है। इसके इलाज के लिए 1 लाख रुपए की ज़रूरत होगी। ठीक है, आप बच्चे का इलाज शुरू कीजिए, मैं 1 लाख रुपए लेकर आती हूँ। ओ, वाह वाह। सुनो, बच्चे के इलाज के लिए 1 लाख रुपए चाहिए, जल्दी से 1 लाख रुपए दे दो। वाह जी वाह। तुमसे कितनी बार कहा है कि भविष्य के लिए कुछ पैसे बचाओ, पर तुम तो अपनी मनमानी करती रही। अब देख लिया ना। मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। मैं आगे से ध्यान रखूंगी और भविष्य के बारे में सोचूंगी। चाहे तो तुम मेरे गहने बेच दो, लेकिन कहीं से भी 1 लाख रुपए लेकर आओ। तुम्हें अपने गहने बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने मालिक के पास कुछ पैसे बचा कर रखे थे ताकि आगे काम आए। मैं लेकर आता हूँ। अरे राजू भैया ठीक हो गए। तो दर्शकों, आज हमें इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें भविष्य के लिए कुछ पैसे बचा कर रखना चाहिए और हमें जितनी चादर हो उतने ही पैर पसारना चाहिए। धन्यवाद।